दोस्तों नमस्कार, मैं मोहन मिश्रा, बिजनेस कोच एवं मोटिवेशनल स्पीकर। मोहन मिश्रा यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आप हमारे वीडियो को देखते रहिए, हमारे वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारे वीडियो में आपको वो चीज़ मिलेगा जो आपको अन्य वीडियो में नहीं मिलेगा। मशीन का रखरखाव कैसे करना है, मशीन का ध्यान कैसे रखना है, मशीन बेल्ट ढीला हो गया तो कैसे उसे टाइट करना है, ऐसी अन्य सारी वीडियो आपको हमारे चैनल मिलेगा। हमारे चैनल में प्लेलिस्ट में जाइए और अपने मशीन की रखरखाव के लिए वीडियो अवश्य देखिए। साथियों, आज हमारे सम्मानित कस्टमर दिलेश कुमार जी आए हुए हैं। आइए उनसे अपने मशीन के बारे में उनकी राय जानते हैं। दिलेश कुमार जी, बधाई हो आपको। आपका नाम क्या है, आप कहां से आए और मशीन के बारे में क्या जानकारी हमारे जो यूट्यूब चैनल देख रहे हैं उन्हें आप बताएंगे। मैं दिलेश कुमार निषाद ग्राम देवाकर से आया हूँ यहाँ मिक्सचर मशीन लेने के लिए। और मैं इस मिक्सचर मशीन को लेने के लिए इसलिए पहुँचा हूँ क्योंकि हमारे संपर्क में लेवई के हमारे रिश्तेदार थे, वो भी मिक्सचर मशीन लिए हैं और उसका मिक्सचर मशीन अच्छे से चल रहे हैं। मशीन का फिनिशिंग अच्छा है, इसका हंडी अच्छा है, इसका जो मशीन है वो अच्छा क्वालिटी का है, इसलिए हम भी यहाँ मिक्सचर मशीन लेने के लिए आए हैं और यहाँ का ब्रांड अच्छा रहता है। तो आप हमारा जो यूट्यूब चैनल देख रहे हैं उन्हें कुछ संदेश देना चाहेंगे सर? हाँ, हम सभी लोग को यही संदेश देते हैं कि यहाँ का मिक्सचर मशीन का ब्रांड अच्छा रहता है, मशीन अच्छा रहता है, तो आप भी यहाँ लेने के लिए ज़रूर आएँ। सर, आप सभी यूट्यूब देखने वालों से पुनः आग्रह करूँगा, आप एक बार हमारे फैक्ट्री आइए, देखिए, विजिट करिए। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।